हेलो गाइज, मैं हूं अमित और आज की वीडियो भाई बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। हमारे पास में एक बाइक जो कि एकदम चालू है और हम क्या करेंगे, इस बाइक को रख करके इस रोड रोलर को चला देंगे और जो बाइक है वो रोलर के नीचे दब जाएगी। देखते हैं किस तरीके का दिखता है। भाई इस वीडियो के लिए एक लाइक तो जरूर से बनता है यार, तो शुरू करते हैं फटाफट से। गाइज दिस वीडियो इज पावर्ड बाय वर्क इंडिया जॉब सर्च ऐप। अगर आप एक नई जॉब ढूंढ रहे हैं, अपनी जॉब चेंज करना चाहते हैं, तो वर्क इंडिया आपके लिए बेस्ट है। यहाँ पर आपको बहुत सारी वेरीफाइड कंपनीज की जॉब्स मिल जाएंगी, इंटरव्यू भी इजीली हो जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से वर्क इंडिया को डाउनलोड कीजिए और अपनी नौकरी पक्की कीजिए। यहाँ पर हमारी जो बाइक है वो एकदम रेडी है, रोड रोलर भी तैयार है। तो चलाते हैं रोड रोलर को और देखते हैं भाई किस तरीके से होता है। बाइक जो है खड़ी है, रोड रोलर को स्टार्ट कीजिए। स्टार्ट हो गया है भाई। और यार इस वीडियो में तो वास्तव में बहुत मजा आने वाला है भाई। और गाइस बाइक के ऊपर से रोलर निकल चुका है। आप बाइक की जो हालत है ना वो देख सकते हैं। और भाई मेरे दिल की जो धड़कन है वो यार इतनी ज्यादा तेज हो चुकी है कि आपको मैं यहाँ पर बता नहीं सकता।